अस्सलाम वालेकुम। मैं इस वीडियो के पहले हिस्से में खांसी के बारे में होम रेमेडीज़ शेयर कर चुकी हूँ। अभी इस हिस्से में आपके साथ होम्योपैथिक अद्वियात और बड़े खुमे के अद्वियात शेयर करने जा रही हूँ। अगर मरीज़ को के टॉन्सिल्स बढ़ गए हों और उसके साथ खांसी भी हो गई हो तो हेपरसल्फ और क्यूप्रमेट 30 को बिलतरतीब ऑल्टरनेट करके दें तो उससे टॉन्सिल्स में भी फ़र्क पड़ेगा और खांसी में भी फ़र्क पड़ेगा। खुश्क और शदीद खांसी हो, कै, बलगम, खांसते खांसते सर दर्द हो, छाती में सुई चुभने की सी दर्द हो, पसलियों में दर्द वगैरह की अलामत हों तो ब्रायोनिया दी जा सकती है। ब्रायोनिया की अलामत है खराशदार खांसी, खुश्क और शदीद खांसी जो कि सांस की नाली से उठे और थोड़ा सा बलगम खारिज हो और पसलियों के निचले हिस्से में दर्द हो तो ब्रायोनिया अच्छा काम करती है। दाएं फेफड़े का नमूना, हरकत से तकलीफ में इजाफा, दाएं जानिब दर्द जिससे लेटने से दर्द हो और खांसी हो उस सिलसिले में ब्रायोनिया लाजमी 200 इस्तेमाल करें। इन तमाम अलामात में ब्रायोनिया बहुत अच्छा असर करती है। इसके बाद बात करते हैं लगातार रहने वाली खुश्क खांसी। शाम को और रात को बढ़ जाती है। लेटते वक्त खांसी का दौरा ज़्यादा होता है और देर तक खांसने के बाद बलगम खारिज होती है। आसानी से बलगम खारिज नहीं होती, उसमें आप नक्सवामी का इस्तेमाल करेंगे। खुश्क और बलगम वाली दोनों तरह की खांसी गर्म चीज़ें लेने से आराम है। सर्दी के मौसम में होने वाली खांसी, इन तमाम अलामात में आप ब्रायोनिया 30 और अस्टाक्स 30 अल्टरनेट दे सकते हैं। रात को ऐसी खांसी जो रात को बढ़े, बहुत ज़्यादा हो और दिन में ना हो, उसमें हायोसाइमस 30 दें। नाक और मुंह से बलगम बार बार निकले, यानी बलगम नाक के रास्ते भी खारिज हो और मुंह के रास्ते में से भी खारिज हो, उसमें काली आयोडाइड इस्तेमाल करें। सुबह के वक्त अगर खांसी का दौरा होता है तो कालिका 3x में इस्तेमाल करें। रात के वक्त खांसी का दौरा हो तो हायोसाइमस से इस्तेमाल करें। सुबह के वक्त खांसी का दौरा हो तो कालीकार्ब इस्तेमाल करें। बिस्तर पर लेटते वक्त खांसी का दौरा हो, अचानक नींद के खुलने पर तेज़ खांसी हो, इन तमाम अलामात में एपिकॉक का इस्तेमाल करना चाहिए। खांसने से शदीद मतली और कै हो, बलगम से पूर्व मालूम हो लेकिन निकलता कुछ ना हो तो और सर्द पसीने आते हों तो एपिकॉक इस्तेमाल करें। एपिकॉक ज़्यादा तेज़ खांसी के दौरे में इस्तेमाल की जाती है। अब अगर बायोकेमिकल अद्वियात के बारे में बात करें तो खांसी आने पर जिस्म में अनेठन हो, छाती में दर्द हो, रात को खांसी का ज़्यादा बढ़ जाना हो, अंदर से जकड़न हो, इन तमाम अलामात में मैगफा 6x में इस्तेमाल करें। छाती में बलगम, खांसते खांसते हाथ पाँव ठंडे पड़ जाएं और बलगम में मैलापन हो, बदबू हो, इन सब अलामात में कलकेरिया फॉस 6x से इस्तेमाल करें। सर्दी के मौसम की खांसी जिसमें बलगम नमकीन हो और बड़ी मुश्किल से बाहर आता हो, ये मेन अलामत है नेट्रम म्योर 30 की। अगर फेफड़ों में जलन की शिकायत हो, खुश्क खांसी हो, बलगम की खड़क खड़क की आवाज़ सुनाई देती हो, छाती में जकड़न हो, रात के वक्त खांसी बढ़ जाती हो, इन तमाम अलामात में फेरमफास 6x दें। फेफड़ों की जलन और खुश्क खांसी इसकी मेन अलामात हैं। अगर सर्दी लगने से सुबह के वक्त खांसी बढ़ जाए और रात के वक्त सांस घुटे और इसकी बलगम बदबूदार हो, गाढ़े और सब्ज रंग की हो और मुश्किल से बाहर निकले तो इसमें काली म्योर 6x इस्तेमाल करें। वक्त का जो है इन मेडिसिन के साथ बहुत गहरा ताल्लुक़ है। शाम के वक्त खांसी में शिद्दत,
बुखार के बायस छाती में बलगम की आवाज़ सुनाई दे तो कॉलीफॉस 6X बहुत अच्छा असर करती है और बहुत जल्द अफाका देती है। उम्मीद है कि आप इन मेडिसिन के इस्तेमाल से बेहतरी महसूस करेंगे और इनका इस्तेमाल करने पर आपको अफ़ा कम होगा। अपनी अलामात और साइन और सिम्टम के हिसाब से इसे इस्तेमाल करें।